श्री मदन मोहनलाल प्यारे की जय अब चौथे बैठक जी श्री वृंदावन की बैठक जी श्री वृंदावन में बट के पास श्री आचार्य जी महाप्रभु की बैठक है वहाँ आपने यह अलौकिक चरित्र दिखायो, जो एक वैष्णव प्रभुदास जलोटा क्षत्रिय हतो। उनसो श्री आचार्य जी ने कहो जो प्रभुदास सखड़ी महाप्रसाद ले तब प्रभुदास ने कही महाराज मैंने स्नान नहीं कियो है सखड़ी महाप्रसाद कैसे लो तब श्री आचार्य जी महाप्रभु आप दो श्लोक पद्म पुराण के कहे जामे वृंदावन को महात्म्य दर्शायो हतो, वृक्षे वृक्षे वेणुधारी पत्रे पत्रे चतुर्भुज यत्र वृंदावनम तत्र स्नाना स्नान कथा कुत रजसो अपि पुण्यम जलम जलादपि रजोवरम लक्ष्य त्र कथा कुत ऐसे कही के या बैठक में वृंदावन को स्वरूप दिखायो सो वृक्ष वृक्ष प्रति तथा पत्र पत्र प्रति भगवत दर्शन भयो एक एक वृक्ष पे एक एक वृक्ष के पत्ता पत्ता पे श्री ठाकुर जी के दर्शन करवाए तब प्रभुदास ने महाप्रसाद सखड़ी को लियो और दूसरो अलौकिक चरित्र यह दिखायो सो कहते हैं जो एक गोपाल दास गोड़िया करके कृष्ण चैतन्य को सेवक हतो सो वह भक्ति मार्गीय तो वाने कृष्ण चैतन्य सो विनती करी जो महाराज मेरे माथे कछु सेवा पधराए देव तब कृष्ण चैतन्य ने वाके माथे शालीग्राम जी की सेवा पधराई दी ताकि वह सेवा कियो करे परंतु वाके मन में बड़ो ताप रहे जो इनको श्रृंगार तो कैसे करूं और मुकुटकाचनी कैसे गुरु ने जो स्वरूप पधराई दियो ઉપરાંત દૂસરો સ્વરૂપ પધરાયો જાય નહીં તબે કૃષ્ણ ચૈતન્ય તે ફેરી વિનંતી કરી જો મહારાજ મોકો સ્વરૂપ સેવા પધરાય દેવું તો આછો તબ કૃષ્ણ ચૈતન્ય તો ચુપ હોય રહે પાછે કૃષ્ણ ચૈતન્ય શ્રી જગન્નાથરાયજી કે દર્શન કરવા કો ગયે તબ ગોપાલ દાસ કો બહુ તાપ જાની કે કૃષ્ણ ચૈતન્યને स्वप्न में कहो जो मेरो सामर्थ्य होए सो मोसो दियो जाए मैं तो भगवत आज्ञाते मार्ग उपदेश देत हूं भगवत स्वरूप को सामर्थ्य तो श्री आचार्य जी महाप्रभुन में है ताते वे पधारें तब उनते विनती करियो तेरो सर्व मनोरथ वे पूर्ण करेंगे तब वाने आई के श्री आचार्य जी महाप्रभुन सो विनती करी जो महाराज मोको गुरुन ने श्री शालिग्राम जी की सेवा पधराई दी है पर मेरे मन में भांति भांति के शिंगार करवे को ताप है ताते और दूसरो स्वरूप पधराए देऊ ताकि कछु चिंता तो नाही तब आप आज्ञा किए जो दूसरो स्वरूप काहे को पधरावत है जो तेरो सांचो भाव होएगो तो यामि या ही स्वरूप प्रकट हो जाएगो और शालीग्राम जी पीठक में रहेंगे श्री ठाकुर जी सर्वकरण समर्थ हैं जैसो तेरो अभिलाख है तैसो स्वरूप हो जाएगो, जैसी तेरी इच्छा हो तैसी ही तू भावना करियो तैसो ही तू को दर्शन होएगो, सवार पड़से तारा मन में जे भाव हसे प्रभुना स्वरूप नो जे भाव हसे एवाज दर्शन सवार थे तेने शालीग्राम जी माथी थी ई स्वरूप तने दर्शन दे से तब वह अपने घर आए के सोए रो तब सवारे वाकु श्री आचार्य जी महाप्रभुन की कृपाते इच्छा अनुरूप दर्शन भयो तब उन श्री ठाकुर जी को नाम रमण भयो सो अब वृंदावन में विराजत पाछे गोपाल दास ने श्री आचार्य जी ते विनती करी जो महाराज मोको गुरु उपदेश देऊ आप साक्षात पूर्ण पुरुषोत्तम हो तब आप आज्ञा किए जो ये जन्म में तो तू कृष्ण चैतन्य को सेवक है और जन्मांतर में हमारे मार्ग को संबंध होएगो, जन्मांतर सहस्त्रेशु तपो ध्यान समाधि भी ही। सो तब फेरी कोई कालांतर करी के वाको या मार्ग को संबंध भयो, तब गोपाल नागा इनको नाम भयो, बीजा जन्म में जीव थया, एमनो नाम गोपाल नागा यह चरित्र आप श्री वृंदावन की बैठक में दिखाए हैं शालीग्राम जी स्वरूप पण भाव हतो के जेम ठाड़ा स्वरूप श्रृंगार करिए, एम हूँ करूँ કુશી વલ્લભે શ્રી મહાપ્રભુજી આज्ञा કરી કે જેવો ભાવ શાલિગ્રામજીના સ્વરૂપમાં કરસે એ શાલિગ્રામજીનું સ્વરૂપ એવું જ પીઠીકા વાડું એવું જ ઠાળું સ્વરૂપ સિદ્ધ થઈ જશે જેવો ભાવ હૃદયમાં રાખશો એવા સ્વરૂપના દર્શન થાશે તો આ શ્રી वृंदावनની બેઠકમાં અલૌકિક દર્શન અલૌકિક લીલા પ્રભુदास જલોટા ક્ષત્રિય અને ગોપાલદાસને શ્રી વલ્લભની કૃપાથી થયા શ્રી કી જે